का एंडिंग होगा लक्ष्मण झूला जो ब्रिज होता है उससे 500 मीटर पहले पॉइंट पड़ता है नीम बीच, वहाँ पे आप लोग का एंड है। जो डिस्टेंस होता है आप लोग का बाई रोड 16 किलोमीटर होता है, बाई रिवर डिस्टेंस हमेशा शॉर्ट होता है। ठीक है, तो जो डिस्टेंस काउंट होता है बाई रोड होता है, बाई रिवर नहीं होता। तो टीम में आप लोग का राफ्ट है, ये राफ्ट का फ्रंट साइड है, वो आपका बैक साइड, लेफ्ट एंड राइट। जो हमारा राफ्ट होता है 9 चैम्बर में डिवाइडेड होता है, इसमें 4 साइड चैम्बर है, 2 फ्रंट साइड, 2 बैक साइड, 4 मिडिल क्रॉस ट्यूब एंड 1 डाउन फ्लोर। इनके राफ्ट का कोई भी पार्ट लीकेज या डैमेज होता है तो आप लोगों ने बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना, जो इसकी अदर चैम्बर है सेफ रहता है। बाकी मैंने आप लोगों को सेफ्टी इक्विपमेंट प्रोवाइड करे, जिसमें फर्स्ट होता है हेलमेट, सेकंड होता है आप लोगों का लाइफ जैकेट, थर्ड वन होता है पैडल, तीनों फ्लोटेबल होते हैं। जो हेलमेट होता है आप लोगों के हेड के रेस्क्यू के लिए होता है, सेकंड आप लोगों का लाइफ जैकेट, इसको PFD बोलते हैं। PFD मीन्स पर्सनल फ्लोटिंग डिवाइस। ये क्या करता है, आपको पानी के ऊपर फ्लोट करने में हेल्प करता है। इसका जो कैपेसिटी होता है 120 kg होता है, 72 आवर तक कंटिन्यू आपको
है